देखें जी, इस वक्त जो सैलाब की सूरत हाल है पाकिस्तान में, इस वक्त तकरीबन 4 करोड़ के लगभग लोग मुतासर हुए हैं और पाकिस्तान का एक बड़ा इलाका जो है पानी में बिल्कुल ज़ेर आब आ चुका है। और लोग इतने मुतासर हैं कि उनके पास सर छुपाने की जगह नहीं हो, खाने के लिए कुछ नहीं है। ऐसे में हम जो आज़ाद कश्मीर के रहने वाले लोग हैं, इनका मैं कहता हूँ बहुत बड़ा इन पर फ़र्ज़ भी है और इन पर कर्ज़ भी है कि 2005 के ज़लज़ले में जिस तरह से पूरी दुनिया ने, बल्कि मिल्लत पाकिस्तान ने जिस तरह से इनकी मदद की, जिसके पास जो था वो लेकर यहाँ पहुँचा, तो आज जब वो मुश्किल में हैं और हमें जो है उसको जो है याद रखना चाहिए वक्त को, 2005 के, और उसका बदला देने का बेहतरीन तरीका आज ये है कि हम उनकी मदद के लिए भरपूर कोशिश करें। न सिर्फ उनके लिए जो है खाने पीने की चीज़ें, खैमे, कंबल और दीगर ज़रूरियात इनकी उनको पहुँचाएँ, बल्कि रज़ाकारों को जो है वो मुतासरा इलाकों में जाके लोगों की अमली मदद भी करनी चाहिए, ताकि उनको जो है कुछ राहत मिल सके, उनको कुछ बहाली हो सके, उनको इस मुश्किल वक़्त में ये एहसास हो कि वो अकेले नहीं हैं, उनके साथ और लोग भी शरीक हैं। और हमारा सबसे अवलीन फ़र्ज़ बनता है, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ उन इदारों का जो आज़ाद कश्मीर से रखते हैं और काम कर रहे हैं, और हुकूमत आज़ाद कश्मीर से ये कहूँगा कि वो एक रिलीफ फ़ंड कायम करें एक ट्रांसपेरेंट निज़ाम के तहत, ताकि लोग उसमें एहतियात जमा करें और वो इकट्ठे करके कश्मीरी कौम की तरफ से एक तोहफ़े की सूरत में इन मुतासरीन तक पहुँचाया जाए जो इस वक्त हमारी इमदाद के मुंतज़िर हैं।